गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। अभी हम आने वाले काम पे, तो चलो फटाक से चलते काम पे। इधर हम जा रहे हैं, उधर ये चीज़ लगने वाली है, वो हमने सब ले ली है, टूथपेस्ट वगैरह। तो चलो चलते हैं सीधा। रिक्शा से अभी अभी उतरे हैं और सामान वगैरह लेंगे, थोड़ा सा हमको खाना बनाने के लिए जो चीज़ लगेंगे वो ले लेंगे। और दुकान तो गाइस सामान वगैरह ले लिया है। तो गाइस हम ट्रेन से निकल चुके हैं अब।
अब चलते हैं, ब्रिज से चल के जाना है आगे तक, तो चलो आपको दिखाते हैं। तो इधर काम चालू है।